हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब खैरियत होगा। दोस्तों, मैंने ये एम्पलीफायर एक ख़रीदा है डॉगी साउंड से, जो 4440 IC वाला है। मैंने पहले SK 25,000 वाला तो मैंने ख़रीद लिया था। अभी मैंने सोचा ये भी ख़रीद लेते हैं, क्योंकि मुझे 4440 की IC का जो साउंड है वो सबसे ज़्यादा पसंद आता है। तो मैंने उसको भी परचेज़ कर लिया है। तो अभी मैं उसको खोल के उसको आपको दिखाऊंगा, क्योंकि उसके बहुत सारे वीडियो है ऐसे तो, लेकिन मुझे ऐसे ही उसको खोल के चेक तो करना ही है। तो मैंने सोचा चलो उसको खोलते हैं तो उसका वीडियो भी बना लेते हैं। तो अभी मैं उसको अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाऊंगा कि कैसा है। आपने तो पहले बहुत सारे वीडियो में देखा ही हुआ है, लेकिन मुझे भी देखना है कि अंदर से कैसा है। तो अभी मैं उसका अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। तो दोस्तों, अंदर से ये ऐसा है, खुला हुआ है। तो अभी उसको खोलेंगे, तो खोल के मैं देख लेता हूँ। कोई वेट नहीं है, ज़रा भी उसमें वज़न नहीं है, बिल्कुल लो वेट है। तो अभी मैं उसको पूरा खोलता हूँ। तो दोस्तों, ये अंदर से इस तरह से अच्छी तरह से पैक किया हुआ है, आप देख सकते हैं। साथ में उसका बुक्स भी दिया हुआ है। तो अभी उसको मैं बाहर निकाल के भी चेक कर लेता हूँ। तो दोस्तों, बहुत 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 छोटा और स्लिम बनाया हुआ है, जो आप देख सकते हैं। बहुत स्लिम बनाया हुआ है, पतला है बिल्कुल, और वज़न नहीं बिल्कुल उसके अंदर। और पीछे से ये सारा ये उसका लुक दिया हुआ है। पीछे से 12 वोल्ट DC और स्पीकर लगाने का, एंटीना लगाने का, 4 ohms 8 ohms वाला अंदर दिखाया हुआ है। लाइन इन आउट है। उसका प्राइस तो मैंने करीबन 2700 रुपीज़ दिया है, लेकिन बटन सब अच्छा दिया। वॉल्यूम बहुत अच्छी क्वालिटी का सब यूज़ किया है। दिखने में बहुत अच्छा है, स्लिम है। अगर बेडरूम में या लिविंग रूम में कुछ म्यूज़िक सुनना है, शौक़ है, तो आप यूज़ कर सकते हैं। दिखता है तो बहुत अच्छा, इसलिए तो मैंने लिया है। तो अभी उसको साउंड भी टेस्ट करेंगे, क्योंकि मेरे पास तो DIY टाइप के तो करीबन 4 से 5 एम्पलीफायर 4440 के हैं, जिसमें मेरे पास 3 ट्रिपल IC वाले हैं, जिसका वीडियो मैंने दिया हुआ है, और 2 डबल IC वाले हैं, और एक कुछ अलग तरह का है जो मैंने कैबिनेट में फिट नहीं किए हुए। 2 कैबिनेट में फिट किए हुए हैं, और एक बाकी के सब एक प्लाईवुड के पाटिए पर फिट किए हुए हैं। तो मैं उनका साउंड भी सुनाऊंगा और इसका साउंड भी आपको सुनाऊंगा, तो क्या फ़र्क है वो भी पता चलेगा। तो अभी दोस्तों, मैं उसमें वायरिंग करके उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा। तो दोस्तों, इस तरह मैंने ब्लूटूथ कनेक्ट कर दिया है, उसका ब्लूटूथ कनेक्ट कर दिया है, और ये बी वाला बटन दबाने से ये रेडियो चलता है। और अभी मैं उसमें साउंड बचा के आपको सुनाऊंगा। और दोस्तों, ये 2 स्पीकर है, उसके अंदर 120 वॉट के मैग्नेट वाले, 150 वॉट के 4 ohms के 8 इंच के 2 जेनेटिक कंपनी के 2 वूफर लगाए हुए हैं। कोई स्पेशल वूफर उसमें नहीं लगाए हुए। तो रेगुलर फिलिप्स के इंक्लोजर में उसको मैंने फिट किया है। तो अभी मैं उसका साउंड उसके ऊपर आपको सुना के दिखाऊंगा कि साउंड कैसा है। तो अभी दोस्तों, ये मैं चालू कर रहा हूँ। दोस्तों, उसका मैं
बेस बंद कर रहा हूँ, सिर्फ ट्रबल चालू रखता हूँ, देखते हैं कैसा साउंड आता है। अभी दोस्तों इसका ट्रबल बंद करके सिर्फ बेस ऑन कर रहा हूं मैं। अभी ट्रबल चालू कर रहा हूं। दोस्तों साउंड तो बहुत अच्छा है दोस्तों, वो SK-25,000 को भी बीट कर दे ऐसा 44-40 का साउंड है दोस्तों। मैं दूसरा कुछ म्यूज़िक लगा के देखता हूँ, ये फ्लूट वाला म्यूज़िक लगाऊंगा तभी पता चलेगा, क्योंकि बेस में कुछ पता नहीं चलता। अभी मैं ये फ्लूट वाला म्यूज़िक लगा रहा हूँ दोस्तों। दोस्तों बहुत अच्छा बज रहा है मेरे हिसाब से। फ्लूट वाला साउंड भी आपने सुना, मीडियम नहीं ज़्यादा दिखता, ट्रबल नहीं दिखता, सब बैलेंस में बजता है। अभी एक दूसरा एक्स्ट्रा म्यूजिक है, वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। दोस्तों आपने सुना, मुझे तो बहुत अच्छा लगा, पता नहीं क्यों, क्योंकि मैंने बहुत सारे एम्पलीफायर लगाए हुए हैं, कि मेरे पास भी 44-40 वाला एम्पलीफायर है, लेकिन ये लोग जो जिस तरह से उसको बनाते हैं और जिस तरह से उसका सर्किट बनाते हैं और उसका जो डायग्राम बनाते हैं और जो हिसाब से जो मैजिक बोलते हैं वो जो करते हैं कंपनी वाले, ये कुछ और चीज़ है। हम DIY टाइप के बनाते हैं जो 250 रुपये 500 रुपये में 700 रुपये में मिल जाता है, लेकिन ये लोग जो बनाते हैं, जो सर्किट यूज़ करते हैं, वो कुछ और चीज़ होती है, क्योंकि ये तो इंजीनियरिंग है। और उनको यहाँ तो क्या पूरे सारे मार्केट में उनको ये बेचते हैं, तो वो जो करते हैं वो हमारे से बहुत ज़्यादा अच्छा ये बनाते हैं। और मैं ये भी देखना चाहूँगा कि ये 230 वॉट ही है। मैंने सोचा 110-220 वाला होगा, लेकिन ये सिर्फ इंडिया में ही चलता है, दूसरे कंट्री में ये नहीं चलता। लेकिन दोस्तों बहुत अच्छा बनाया है, मुझे तो बहुत अच्छा पसंद आया। अभी मैं दूसरा उसका वीडियो बनाऊंगा, वो
मेरे बड़े जो टावर स्पीकर है इसके ऊपर उसको चला के देखूँगा कैसा बजता है, उसमें कोई साउंड में चेंज आता है या नहीं आता। तो दोस्तों बस यही वीडियो था। अच्छा लगे तो कमेंट में कुछ लिखना और वीडियो को लाइक भी करना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।